नमस्कार। अपनी योगशाला में आप सभी का स्वागत है। मैं डॉक्टर स्मृति उपाध्याय। आज हम करने वाले हैं हाथों की मालिश और उससे हम अपने पूरे शरीर में ब्लड सर्कुलेशन कैसे बढ़ा सकते हैं उसके बारे में जानते हैं। तो इसके लिए हमें सिर्फ ज़रूरत है एक तेल की, चाहे वो सरसों का हो, नारियल का हो या तिल का हो। तिल का हो तो बहुत अच्छा है, अगर तिल का नहीं है तो आप सरसों या नारियल के तेल का भी प्रयोग कर सकते हैं। ज़रा सा हाथ में लीजिए, उंगलियों में हल्का हल्का सा लगा लीजिए। इसके बाद छोटी उंगली से शुरू करेंगे। पहले ऊपर की तरफ हम इस तरह से, इसके लिए हमें हल्के हाथ से दबाव डालते हुए ऊपर की ओर लेकर जाना है। साइड में इस तरह से मालिश कीजिए। जितने भी हमारे एक्यूप्रेशर पॉइंट्स हैं वो भी दब रहे हैं और साथ ही ब्लड सर्कुलेशन बढ़ रहा है। केवल एक पॉइंट हम नहीं दबा रहे हैं, हम पूरी उंगली की मालिश कर रहे हैं। इसी तरह दूसरे उंगली में साइड से, इसके बाद यहाँ इस तरह से कर लीजिए। फिर साइड में करिए, फिर इस उंगली में, साइड में, फिर अंगूठा, साइड में। इसके बाद हमें क्या करना है, इस तरह से पकड़िए उंगली को और थोड़ा सा टाइट रखिए अपने इन उंगलियों को और इस तरह से गोल गोल रगड़िए। इससे हमारा बीपी, शुगर, थायराइड कंट्रोल रहेगा। यहाँ पर होते हैं हमारे साइनस पॉइंट्स, तो इस सर्दी खांसी की समस्या दूर होगी, कफ से संबंधित समस्या दूर होगी। इस तरह से हमें सभी उंगलियों को इस तरह से रगड़ना है आपस में, इस तरह से। फिर इसको, ताकि ये उंगलियों में गर्मी उत्पन्न हो। फिर अंगूठा। बहुत सारी समस्याएं इस तरह से मालिश करने से ठीक होंगी। अब इसी तरह से दूसरे हाथ की करना है। दोनों हाथों में समान रूप से हमारे शरीर के सभी अंगों से संबंधित एक्यूप्रेशर पॉइंट्स होते हैं, उन्हें हम दबाकर, गर्मी देकर एक्टिव करते हैं और जो हमारे शरीर में विजातीय तत्व जमा हो जाते हैं उन्हें अपने शरीर से बाहर निकालते हैं। इसके बाद हाथों को आपस में बहुत तेज़ी से रगड़ लीजिए। इतना रगड़िए कि हमारी हथेलियों में गर्मी उत्पन्न हो जाए, बहुत तेज गर्म हो जाए हमारे हाथ। इतनी तेज हमें आपस में रगड़ना है। मेरे हाथ लाल हो गए और एकदम बहुत तेज गर्म हो गए। इसी तरह से पीछे की तरफ हमें यहाँ से लेकर अपनी कलाई तक लेकर आना है। इस तरह से दबाते हुए कलाई तक लेकर आइए। दूसरी उंगली पर, हर उंगली पर 10-10 बार इस तरह से थोड़ा सा दबाव डालते हुए लेकर आएंगे। जितना तेज आप दबाव डाल सकते हैं उतना तेज दबाव डालिए। इस तरह। इसी तरह दूसरे हाथ में करेंगे और उसके बाद हल्का सा लीजिए तेल, जरा सा, और कलाई में केवल अंगूठा और ये वाली उंगली, अंगूठा और तर्जनी उंगली, इससे हल्के हाथ से इस तरह से कलाई को रगड़ेंगे। इससे हमारे कलाई, कोहनी, कंधे का दर्द ठीक होगा। साथ ही हमारी जितने भी इस हाथ से जुड़ी हुई नसें हैं, नाड़ियां हैं,
तंत्रिका तंत्र हैं वो सब एक्टिव होंगी, सक्रिय होंगी और उनसे संबंधित बहुत सारे समस्याएं दूर होंगी। इसी तरह से दूसरे हाथ की कलाई को भी इसी तरह से करेंगे, उंगलियों को भी करना है और कलाई को भी करना है। तो इस तरह से हाथों की मालिश कीजिए, कभी भी कीजिए, चाहे सुबह, दोपहर, शाम, जब आपके पास समय हो तब कीजिए। आप चाहे टीवी देखते देखते कीजिए, चाहे सोते समय कीजिए, लेकिन कीजिए जरूर। सोते समय करने से हमें नींद भी बहुत अच्छी आएगी, अनिद्रा, तनाव, चिंता, ये सब चीज़ें दूर होंगी। तो इस तरह से आप, बहुत छोटी सी क्रिया है, मालिश कीजिए, दबाव बिंदुओं पर दबाव डालिए, पूरे बिंदुओं, हाथों पैरों के एक्यूप्रेशर पॉइंट्स पर, दबाव बिंदुओं पर दबाव डालिए और स्वस्थ रहिए। अगले वीडियो में हम अन्य विषय को लेकर फिर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।